देखिए दोस्तों, ये पाइप के अंदर हमारा तार पड़ा है, लेकिन हमारा ये पाइप कटा है। इसको हम जॉइंट कैसे करें, देखिए यहाँ पर हम ऐसे करके कट लगाएंगे और यहाँ पर ऐसे करके पाइपों में कट लगाएंगे और ऐसे करके आपस में दोनों को मिलाकर एक पाइप को हम ऐसे करके घुमाते हुए चले जाएंगे। ये देखिए हम इसको घुमा रहे हैं और आप अब देखिए ये अच्छे से हमारा जॉइंट हो गया। ये देखिए बिल्कुल पाइप अच्छे से जॉइंट हो गया। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए दोस्तों, वीडियो को लाइक कर दीजिए।